Hey everybody, welcome back to my channel. This is Avinash here and I hope you all are doing great. So basically this video is going about your paper 2, that is GS paper of CDS, and this is the part 2 as I have made the part 1 also. So if you have not seen that part, so go and check out in the description box, the link is provided there. In that part I have provided you the current affairs and the science portions. Okay, so you can go and check out there. So now let's continue from this video, the remaining subjects we are going to cover here. So first one is your history. So agar hum history ki baat kare to history ka naam aate hi spectrum dimag mein ghoomta hai, and another one also, there is a book that is Bipin Chandra. Okay, so these are the books which are preferred by the CSE aspirants. And if you are enough capable and you are studious and you are book lovers, so you can prefer these books also. But we are CDS aspirants and there are certain criterias and topics which are mainly focused for our paper. So we do not have to go through such bade naam wale books. We can cover our history part from the NCRTs. So if you want to clear your basics and you want to thoroughly, if you want to read thoroughly, so you can prefer NCRT 11th, 12th and even 9th, 10th also. So it depends on you whether you are enough capable to read 11th, 12th or not. Okay, now next one is your Lucent, that is general science wali book. So you can prefer from there. So there is the crush material of NCRTs has been provided and you can go through that book line to line. You have to read that book and you can easily understand the topics from there. And another book that I prefer is Pathfinder. Again, the PYQs are provided there, and regards that PYQs, the specific topics also have been provided there. So how Pathfinder will help you? Firstly go through the Lucent or NCRTs, then go through the Pathfinder and read the selected topics which are provided in the Pathfinder. So work more on those topics. Okay, and last one is your PYQs. As I said before also, that PYQ are really important. So finally you have to go through PYQ, and if you want to take some ideas and know the pattern and know the level of questions, so you can go before start preparation, you should at least once go through the PYQs. Okay, so now let's see the, yes, one more thing, what I prefer from these from this material, I prefer only Lucent, Pathfinder and PYQ. To be honest, I have not studied from there. Okay, yes, NCRT of 10th NCRT I have studied. Okay, now let's move to the polity session. Yes, for polity you can prefer Lakshmikant. So Lakshmikant, a vast and a very detailed book which is enough good for the polity session, you can cover from there. But if you want to work on the basic core areas and the selected topics, again I recommend you go through the Lucent, that is general science book, and the PYQs and the Pathfinder as well. And online source I have add up here. Why? Because there are some topics in the previous year question papers which from where the questions have been asked in the depth. So in Pathfinder the topics have not been provided up to that level, but now the level has been somewhere maintained, so the questions are not asked up to the level of CSE. But yeah, if you see the question paper of 2018 and 2017, there are such questions which are really deep. So you have to study thoroughly for those questions.
So for that, I would recommend online source. If you do not read from Lakshmikant, then go for online sources. There are many free classes are available on YouTube. You can search by your that topic name. Okay, so clear that concept from there. Okay, yes. Now, geography. For geography, study the NCERT of 11th and 12th, Indian Geography and World Geography. There is another Human Geography also. So you do not have to read that one. Okay, only Indian and World Geography. Next one is your Pathfinder. Pathfinder is a really good, and Lucent, then PYQ and Atlas. Atlas is a really necessary. In geography, you have to go through the Atlas at anyhow. Why? Because when you will see the PYQs, then you will get to know there are questions which are mostly asked from your world geography section, and Indian geography sections are in the sense like they would ask you like this is the this is the map. Sorry, it is really bad. It is not so good, but yes, like this is the map of India. So they will they have asked you questions like arrange the rivers name according to the north to south to north, yeah, for north to south, and oil refineries from east to west, and national parks from east to west. Or they will provide you the other questions of yes, mountain ranges or the passes. So arrange them in north to south, east to west. So these questions, you can go through these questions only when you have studied the Atlas very well, if the mind mapping has been put in your mind very well. Okay, so their Atlas will be in a good job. And if I talk about a world geography, in world geography, like there are a sea, like a Caribbean Sea, a Red Sea, okay, and the Suez Canal. Okay, so ये water bodies कौन कौन सी countries के बीच में लाई करती हैं, या फिर landlocked country कौन सी है, या फिर अपना ये sea, sorry, हाँ, जो ये sea हैं, Caribbean Sea हो गया, Red Sea हो गया, ये कौन से ocean में लाई करते हैं. सो ऐसे basic questions आपसे पूछे जाते हैं, तो उसके लिए आपको map पढ़ना बहुत ज़रूरी है. इतना टफ नहीं है मैप को पढ़ना, बस आपको एक गो थ्रू जाना होगा. सो आपके माइंड में वो अपने आप सेटअप हो जाएगा, वो मैप अपने आपके दिमाग में बैठ जाएगा. और जब आप क्वेश्चंस देखोगे ना, तो आपको एक झट से वो मैप आपके दिमाग में घूमने लगेगा कि यहाँ ये था, वहाँ ये था, एंड आप इजीली कर पाओगे. आपका ज्योग्राफी में कुछ नहीं है, सिर्फ आपकी जो इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी है, उनको उनकी जो मैप्स है ना, पहले वो गो थ्रू हो जाओ सारी चीज़ों के लिए. ठीक है, इंडिया में कौन सी रिवर्स है, कितनी रिवर्स है, कितनी ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन से माउंटेन्स हैं, कौन से पासीज हैं, कौन से आपकी रिफाइनरीज है, कौन से नेशनल पार्क हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, ठीक है, एंड कौन सी हाइस्ट पीक है, एंड यस, कौन सी ट्राइबल्स कहाँ पर मिलती हैं. तो ऐसी चीज़ें आप यहाँ पर मैप में देख सकते हो. ठीक है, एंड अगर आप वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं कवर कर पाते हो, तो एटलीस्ट आप इंडियन ज्योग्राफी तो पक्का करो, क्योंकि बहुत ज़रूरी है. इंडियन ज्योग्राफी का नॉलेज होना आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपसे आगे इंटरव्यू में पूछा जाता है. तो इट इज़ रियली नेसेसरी टू नो इंडियन ज्योग्राफी. ठीक है, कि इसकी नेबरिंग कंट्रीज़ कौन सी हैं, एंड इसके कितने आइलैंड्स हैं, कितनी यूनियन टेरिटरीज़ हैं. A lot of things are there which are really basics and very easy if you have studied very well. Okay, so यहाँ पर मैंने ये चीज़ समझाने के लिए कुछ questions भी add किए हैं, जो अपने अभी 2021 वाले में पूछे गए थे, CDS 1 में.
ओके सो सो साइक्लोन्स टाइप के क्वेश्चंस भी बहुत पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में एंड अगेन अपने सीरीज वन में भी आई थी. सो ये जो मैंने यहाँ पर कटिंग ऐड की है ये आपके पाथ फाइंडर से है. तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप ऐसे एनसीईआरटीज गो थ्रू नहीं पढ़ सकते या फिर आप ऐसी बड़ी बड़ी बुक्स हो गई ये नहीं पढ़ सकते तो आप एटलीस्ट पाथ फाइंडर को कवर करो बिकॉज पाथ फाइंडर आपका 40 प्लस का जुगाड़ कर देगा. ओके इसलिए मैं बोल रही हूँ. लेकिन पाथ फाइंडर को भी आपको अच्छे से करना होगा, कुछ भी नहीं छोड़ना पड़ेगा. ठीक है ओके सो यहाँ पर ये क्वेश्चंस आए थे अपने आप देख सकते हो. ओके साइक्लोन्स है वो इंडियन ओशन में होता है, हरिकेन्स है वो अटलांटिक ओशन में होता है, टाइफोन्स है वो साउथ चाइना सी में होते हैं. देखो यहाँ पर टाइफोन ओनली चाइना सी दिया है एंड पेपर क्वेश्चन पेपर में साउथ चाइना सी दिया है तो कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं क्योंकि साउथ चाइना या चाइना को कोई और ऑप्शन दिया ही नहीं तो सीधी सी बात ही इसकी ही बात कर रहे हैं. ओके एंड विलाई योर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया एंड विलाई यहाँ पर देखो नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया दिया है एंड यहाँ पर वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया दिया है तो ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया तो है. इसमें अगर नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया एंड वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया गिवन होता तो आप कंफ्यूज हो जाते बट यहाँ पर सिर्फ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया दिया है, ऑस्ट्रेलिया का और कोई ऑप्शन नहीं दिया तो इतना कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है. एंड इतना तो यूपीएससी आपको घुमाता ही है देखो. ठीक है ओके चलो अगला क्वेश्चन देखो. यस यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ टाइप ऑफ इग्नियस रॉक दैट इज योर ग्रेनाइट. ओके सो सच ईजी क्वेश्चंस हैव बीन आस्क्ड इन योर सीरीज वन एंड इतने ईजी क्वेश्चंस आते आते भी गलत हो जाते हैं तो बहुत बुरी बात होती है. ओके मुझसे पूछो मुझे पता है. सो यहाँ पर देखो आपका ये रहा ग्रेनाइट, ये मैंने पाथफाइंडर का ही ऐड किया है. यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर सेडिमेंटरी रॉक्स, मेटामॉर्फिक रॉक्स ये भी गिवन है तो आप इन डिटेल यहाँ से पढ़ो तभी मैं आपको बोल रही हूँ. पाथफाइंडर तो आप एटलीस्ट पढ़ लो, आपके 40 प्लस का जुगाड़ हो जाएगा. ओके एंड ऐसा ही क्वेश्चन देखो 2013 में फर्स्ट पेपर सीरीज वन में पूछा गया था. यहाँ पर पूछा गया था इज नॉट एन इग्नियस रॉक तो यहाँ पर हो जाएगा आपका नीज. आई डोंट नो हाउ टू प्रोनाउंस इट बट आई प्रोनाउंस इट नीज. ओके चलो अगला देखो. यस अगला देखो. विच वन ऑफ द फॉलोइंग वाटर बॉडी सेपरेट्स अंडमान एंड द निकोबार आइलैंड्स. अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स एंड लक्षद्वीप ये दो यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जो हमें वाटर बॉडीज से इंडिया से अलग करती हैं तो इनके बारे में पढ़ना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है. ओके सो दैट इज़ योर 10 डिग्री चैनल एंड अगेन ऐसा ही क्वेश्चन आपका 2019 के फर्स्ट पेपर में पूछा गया था सीरीज वन में. ओके द अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड्स एंड निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स आर सेपरेटेड बाय विच वन ऑफ द फॉलोइंग लैटिट्यूड्स. लैटिट्यूड्स क्या होती हैं, जो ये वाले ये अपना ग्लोब होता है सो जो ये वाली लाइन्स होती हैं इनको लैटिट्यूड्स बोलते हैं. ये जो ऐसी रहती हैं इनको लॉन्गिट्यूड्स बोलते हैं. ठीक ऐसी बेसिक चीज़ें आपको आप ल्यूचर पढ़ोगे ना तो आपको वहाँ पे पता चल जाएंगी. ओके सो दैट इज़ योर 10 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड. देखो अब कौन कहता है कि क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, क्वेश्चन बिल्कुल रिपीट होते हैं, बस आपको वो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए. ओके अभी देखो कॉन्सेप्ट क्लियर करने की बात आई है तो कॉन्सेप्ट से भरा हुआ क्वेश्चन ये देखो. ओजोन लेयर ओजोन होल्स, ओजोन गैस, ओजोन ही भरा पड़ा है यहाँ पर तो आप देख सकते हो. एंड यस वन मोर क्वेश्चन आपसे ओजोन डे भी पूछा जा चुका है, चाहे आप उसको ज्योग्राफी सेक्शन में ऐड कर लो चाहे करंट अफेयर्स में ऐड कर लो, इट डिपेंड्स ऑन यू बिकॉज ये क्वेश्चन आ चुका कि व्हेन इज ओजोन डे सेलिब्रेटेड, दैट इज योर 16th ऑफ सेप्टेम्बर. तो देखो ये क्वेश्चन भी आ चुका तो तभी बोलते हैं कि करंट अफेयर्स को रिलेट करके अपना स्टैटिक पोर्शन पढ़ो तो वहाँ पर अगर ओजोन डे पूछा गया तो ओजोन के बारे में जितनी भी चीज़ें हैं आपको सब अच्छे से पढ़नी होंगी. ओके चलो देखो ये सीरीज वन का ही अपना क्वेश्चन है. ओजोन लेयर विच अब्जॉर्ब्स द अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन. तो एक बात क्लियर हो गई कि ओजोन लेयर है वो यूवी रेज को अब्जॉर्ब करता है. इज़ फाउंड इन विच वन ऑफ द फॉलोइंग लेयर्स ऑफ द एटमोसफियर, दैट इज़ योर स्ट्रेटोस्फियर.
ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ ओजोन होल्स इन स्ट्रेटोस्फियर. सो इट इज रियली इट इज ईजी क्वेश्चन बिकॉज 6th-7th क्लास का बच्चा ही बता देगा क्योंकि वहाँ पर इनको ये चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, बट हम लोग भूल जाते हैं क्योंकि हम ऐसी यू नो बेसिक चीज़ों से हम कनेक्ट नहीं कर पाते क्योंकि हम कॉलेज में हमारे जो स्ट्रीम्स हैं वो बहुत ही अलग अलग हो जाती हैं, बट या जो ज्योग्राफी से इनसे कनेक्टेड होते हैं मे भी उनको पता होता है. ओके सो इसका आंसर हो जाएगा आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स. ओके नेक्स्ट वन, ये क्वेश्चन आपका 2013 में CDS-2 में पूछा गया था. नेक्स्ट इज ओजोन लेयर ऑफ अर्थ्स एटमोसफियर इज इम्पोर्टेंट फॉर लिविंग ऑर्गेनिजम्स बिकॉज इट प्रिवेंट्स एंट्री ऑफ अल्ट्रावायलेट रेज. येस ऑब्वियसली इट इज़. यहाँ पर देखो यही बात यहाँ पर दी हुई है, ये देखो, एंड ये 2015 में आपकी CDS-1 में पूछा गया था. अब अगला क्वेश्चन देखो, मोस्ट ओजोन गैस अबाउट 90% इज लोकेटेड इन द एटमोस्फियरिक लेयर ऑफ, ऑब्वियसली स्ट्रेटोस्फियर. ओके सो ये पूछा गया था 2017 पेपर, स�orry CDS-2 में. ओके तो ये देखो, कौन कहता है क्वेश्चन रिपीट्स नहीं होते, आपको देखो प्रीवियस ईयर के गो थ्रू जाओ, क्वेश्चन को अच्छे से समझो, उसके आंसर को अच्छे से समझो, एंड देखो वही बात आपसे यहाँ घुमा कर फिर से पूछ ली गई. ओके अगला देखो, ये देखो इस बार ये क्वेश्चन आई डोंट नो कैसे गलत कर दिया लोगों ने. आई नो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने सही भी किया, बट इतना इजी क्वेश्चंस भी अगर आप गलत करके आ रहे हो पेपर में, सो इट इज़ नॉट डन. हाँ देखो, विच वन ऑफ द फॉलोइंग लॉन्गिट्यूड्स इज द स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया. सो दैट इज़ योर 82° 30' ईस्ट. ओके सो ये जो कॉन्सेप्ट है ना, इतनी बार रिपीट हुआ है प्रीवियस ईयर में, इतनी बार रिपीट हुआ है, आपको ये कॉन्सेप्ट तो बहुत अच्छे से करना होगा. ये देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने ऐड किया है, अभी मैं हर क्वेश्चन पढ़ पढ़ के नहीं बता रही मैं आपको, आप देख लेना पॉज करके वीडियो को, स्क्रीनशॉट ले लेना. ओके एंड ये क्वेश्चन देखो आप, ये क्वेश्चन देखो एंड आप ये क्वेश्चंस देखो, ये वाला भी देखो एंड ये देखो, इनको आप अच्छे से देखो, ये सारे प्रीवियस ईयर पूछे गए. कंसेप्ट इनका सिर्फ एक ही है, दैट इज़ योर मेरिडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया विच इज़ फ्रॉम द प्रयागराज, इट इज़ नाउ दैट इज़ फ्रॉम इलाहाबाद. ओके सो आपको ये कंसेप्ट है गो थ्रू जाना पड़ेगा बिकॉज इसके बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी, सो यू हैव टू फोकस सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस. ओके सो या वन मोर रिमेनिंग इज देयर, दैट इज़ योर इकोनॉमिक्स. यस सो फॉर इकोनॉमिक्स यू कैन गो थ्रू द 11th-12th NCERT एंड इकोनॉमिक्स से आपके कुछ बेसिक टर्म्स एंड कुछ बेसिक नॉलेज पूछी जाती है, तो उसके लिए आप ऑब्वियसली ल्यूशेंट पढ़ सकते हैं, पाथफाइंडर पढ़ सकते हैं, PYQ. यस PYQ के लिए मैं आपको एक और सोर्स बता दूं, दैट इज़ दिशा पब्लिकेशन की बुक आती है जिसमें प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चंस हैं लाइक 20 ईयर्स और 14 ईयर्स क्वेश्चन पेपर्स हैव बीन एडेड देयर एंड दे हैव सब्जेक्ट वाइज दे हैव प्रोवाइडेड द क्वेश्चन, सो यू कैन प्रेफर दैट बुक ऑल्सो, दैट इज ऑल्सो गुड वन. ओके आई पर्सनली प्रेफर दैट बुक, सो इट डिपेंड्स ऑन योर चॉइस. ओके सो फॉर इकोनॉमिक्स दिस इज द सफिशियंट आई गेस, एंड इफ यू डू नॉट रीड 11th-12th NCERT, इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड टू गो थ्रू दैट वन, सो जस्ट गो थ्रू द ल्यूशेंट and the Pathfinder and PYQ. Okay, so from there you will get the basic ideas, and to connect the economics you have to be regular from the current affairs. So कहीं ना कहीं इससे regards आपसे economics में question पूछे जाते हैं, and yes कुछ surveys के regards होते हैं. I'm sorry for my voice, actually I was not well, I have decided to upload this video 2 days back, but
due to my health issue I could not upload it. Actually the PPTs were ready, but due to my voice I could not record it. Okay, so yeah, so this is about your economics and this is about your GS paper 2. I hope आपको कुछ तो समझ आया ही होगा. एंड मैंने बता दिया है पी वाई क्यू कितने इंपॉर्टेंट होते हैं. कौन कहता है क्वेश्चन रिपीट नहीं होते? बिल्कुल होते हैं भाई, किसी के कहने में मत आओ. एंड येस वन मोर थिंग कि जो कैंडिडेट्स बोलते हैं कि हम तो थोड़ा सा पढ़ के ही हमने क्लियर कर दिया था, और कुछ कहते हैं कि हम तो पाँच पाँच छः छः घंटे पढ़ते हैं तो भी नहीं हो पा रहा. देखो मैंने आपको स्मार्ट स्टडी का जो ज्ञान है वो बता दिया है, अब मैं बार बार वो ज्ञान नहीं बताने वाली, ठीक है. बट देखो ये पेपर इतना टफ नहीं होता, आप लोगों को पता है, हमें भी पता है, पर टफ़ नहीं होता ये सोचकर हम ये सोच लेते हैं कि बस थोड़ा सा पढ़ने से काम चल जाएगा. बट ऐसा नहीं है, हमें एक बार देखो गो थ्रू जाना पड़ेगा अच्छे से, प्लस उसका रिवीजन लगाना पड़ेगा, तो इसके लिए टाइम तो चाहिएगा, मतलब आपको पढ़ना तो पड़ेगा. ओके, तो जो कहते हैं पाँच छः घंटे पढ़े हैं हम या सात आठ घंटे पढ़े हैं, देखो पेपर जितना जितना पास आता जाएगा वैसे वैसे कैंडिडेट्स के स्टडिंग आवर्स बढ़ते जाएंगे, ठीक है. तो इट डिपेंड्स अपॉन कैंडिडेट्स टू कैंडिडेट्स एंड अकॉर्डिंग टू द टाइम. अब देखो जो कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं उनके पास अच्छा खासा टाइम है, एंड अभी से वो अगर पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो डेली अगर अपना वो एक घंटा डेढ़ घंटा दो घंटा भी दे देंगे ना सी डी एस की प्रिपरेशन में, मोर देन इनफ है. बिकॉज उनके पास दो या तीन साल हैं अभी, वो अपने अच्छे से अपना बेस तैयार कर सकते हैं, अच्छे से एक एक बुक के गो थ्रू जा सकते हैं. ओके, सो इट डिपेंड्स ऑन द कैंडिडेट. सो किसी के कहने में या किसी के बहकावे में नहीं आना कि हमने तो बस एक घंटे पढ़ के और क्लियर कर दिया था दो महीने में ये वो. देखो सबका माइंड लेवल एक जैसा नहीं होता, तो आप अपने अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बनाओ, किसी और के कहने पर मत चलो, ब्लाइंडली किसी को लो नहीं करना चाहिए. आई डू नॉट रिकमेंड इट एट एनी हाउ. ओके, सो या दैट्स ऑल अबाउट दिस वीडियो एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो, आपको कुछ तो समझ आया होगा. एंड इफ़ यू आर न्यू टू दिस चैनल देन प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड फॉर फर्दर सच मोर वीडियोज स्टे ट्यून्ड विद मी एंड शेयर योर आइडियाज विद मी रिगार्ड्स दिस वीडियो एंड इफ यू वॉन्ट अबाउट विच टॉपिक नेक्स्ट वीडियो सो कॉमेंट डाउन दैट इन द कॉमेंट सेक्शन एंड येस वी विल मेट इन नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड जय हिंद.